विंटर आते ही हमारा मन करता है गर्मा गर्म सूप पीने का। इसलिए आज मैं आपके साथ सूप की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कोल्ड एंड कफ को ठीक करने का बहुत अच्छा होम रेमेडी है। अगर आपने मेरा प्रीवियस विंटर सीरीज वीडियो देखा होगा तो डेफिनेटली यू गेस्ड, यस इट इज चिकन सूप। और अगर आपने अब तक मेरे विंटर सीरीज वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, यू कैन गो एंड चेक। तो आपके लिए फिर से एक बार रिवाइज कर देती हूँ कि चिकन सूप के बेनिफिट्स। चिकन सूप कोल्ड कफ के इन्फ्लेमेशन को दूर करता है। इसके अलावा ये म्यूकस को लूजन करने में भी हेल्प करता है। इसमें पाया जाता है एंटीऑक्सीडेंट, जो कोल्ड कफ के वायरस से फाइट करने में हेल्प के साथ साथ इम्यून को बूस्ट करने में भी हेल्प करता है। और इसे आप 9th मंथ से बड़े बच्चे को आराम से दे सकती हैं। हे गाइस, कीर्ति हियर एंड वेलकम बैक टू माय चैनल मम्मा सुपर किड्स। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हिट द लाइक बटन, कमेंट, और अगर आपको मोर पेरेंटिंग टिप्स और रेसिपी चाहिए सो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, जिससे आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहेंगे। सबसे पहले हमें लेना है एक पैन और गैस का फ्लेम हमें रखना है मीडियम। अब इस पैन में हमें डालना है ऑयल, अराउंड 1 टेबल स्पून ऑयल। अब इसके बाद हमें ऐड करना है चिकन थाई, और चिकन को मैंने पहले से ही वॉश करके किचन पेपर टॉवल में पैट ड्राई कर लिया था। और इस चिकन को हमें अराउंड 4 to 5 मिनट कुक करना है, जब तक कि चिकन हमारा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता बोथ साइड से। चिकन सूप बनाने के लिए हम चिकन का कोई सा भी पार्ट यूज कर सकते हैं, लाइक चिकन ब्रेस्ट या फिर होल चिकन। बट इसे बनाने के लिए चिकन थाई का ही प्रेफर किया जाता है, क्योंकि ये होता है बहुत ज्यादा टेंडर और मोर फ्लेवरफुल। ये देखिए चिकन अब हमारा हो चुका है गोल्डन ब्राउन। अब इसे मैं ट्रांसफर कर लेती हूँ प्लेट में। और अब इस चिकन के स्किन को हमें रिमूव करना है और इसे डिस्कार्ड कर देना है, यानी कि इसका चिकन सूप में यूज नहीं होगा। अब इसी सेम पैन में जिसमें थोड़ा सा ऑयल बचा हुआ है, उसमें हमें ऐड करना है स्प्रिंग अनियन और थोड़े से जिंजर और थोड़ा सा गार्लिक। इसमें आप एक्स्ट्रा और ऑयल ऐड मत करिएगा, क्योंकि जब चिकन सूप बनता है तो ये ऑयल ऊपर फ्लोट करना स्टार्ट कर देता है, इसलिए ऑयल की क्वांटिटी उतनी ही रहेगी। अब इसे हमें 1-2 मिनट तक रोस्ट करना है। अब उसके बाद हमें ऐड करना है चिकन ब्रोथ। चिकन ब्रोथ बहुत ही न्यूट्रिशन होता है। इसके साथ ये कोल्ड एंड कफ में इन्फ्लेमेशन को दूर करने का काम करता है। यहाँ पे मैं सिंपली बैलेंस का ऑर्गेनिक चिकन ब्रोथ यूज कर रही हूँ। अब इसे हमें स्टर करके, जो हमारे पैन में स्टिक हुए थे चिकन, तो उसे अच्छे से स्टर करके निकाल लीजिए। अब इसमें ऐड करिए तेज पत्ता और चॉप किए हुए कैरेट। इसमें आप अपने पसंद के कोई सा भी वेजिटेबल यूज कर सकते हैं, लाइक आप ग्रीन पीस यूज कर सकते हैं, साथ में आप स्वीट कॉर्न भी यूज कर सकते हैं। जो भी वेजिटेबल आपका फेवरेट है उसे ऐड कर सकते हैं। वेजिटेबल्स की चॉपिंग आप अपने अकॉर्डिंग कर सकती हैं। अगर बच्चा छोटा है तो आप इसे फाइन चॉप कर लें। अब इसमें ऐड कर दीजिए फ्राई किए हुए चिकन, जिसे हमने पहले ही फ्राई करके साइड कर दिया था, और गैस का फ्लेम करना है लो मीडियम हीट। इसके बाद हमें ऐड करना है थाइम। ये टोटली ऑप्शनल है, बट हाँ, थाइम कोल्ड एंड कफ के रिलीफ में बहुत ज्यादा हेल्पफुल करता है। साथ ही इसे डालने से चिकन सूप का फ्लेवर और बढ़ जाता है। अब ऐड कर दीजिए सॉल्ट टू टेस्ट और थोड़ा सा क्रश किए हुए ब्लैक पेपर।
फिर इसे अच्छे से चम्मच चला लें और इसे कुक होने दें लो मीडियम हीट पे अराउंड 20 टू 25 मिनट, या फिर जब तक कि हमारा चिकन अच्छे से टेंडर और सॉफ्ट नहीं हो जाता तब तक। अब आप चेक कर ले कि आपका चिकन अच्छे से कुक हो गया कि नहीं। देखिए चिकन बहुत अच्छे से कुक हो चुका है, बिल्कुल टेंडर हो चुका है। अब इसे हम फिर से दूसरी प्लेट में ट्रांसफर कर लेते हैं। अब इस चिकन को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। इसके बाद हमने ऐड करना है सूप में नूडल्स। यहाँ पे मैं राइस नूडल्स यूज कर रही हूँ। अब हमारा चिकन हो चुका है थोड़ा सा ठंडा, तो इस तरीके से हमें उसे बाइट साइज के श्रेड करने हैं। और इसके बोन को डिस्कार्ड कर देना है। अब हमें ऐड करना है अपने श्रेडेड किए हुए चिकन फिर से सूप में। इसके बाद ऐड करना है चॉप्ड किए हुए सिलेंट्रो, जिसे हिंदी में हरी धनिया भी कहते हैं, और स्क्वीज करना है लेमन। इस तरीके से रेडी हो गया है हेल्दी चिकन नूडल सूप, और इसे गर्मा गर्म ही सर्व करें, विंटर एंजॉय करें। Yummy, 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 yummy. Yummy.